बच्चों से आज फिर से उनकी मैडम मिलने के लिए आ गई। मुझे आपसे मिलना बहुत अच्छा लगता है बच्चों। आपको मुझसे मिलना अच्छा लगता है? हाँ, लगता होगा ना, क्योंकि हम जब मिलते हैं तो मस्ती करते हैं, हम जब मिलते हैं तो पढ़ाई करते हैं और हम जब मिलते हैं तो राइम्स भी गाते हैं और हम सब बहुत मजे करते हैं ना बच्चों? हाँ, मैडम को तो पता है, हम सब मिलकर साथ साथ में मजे करते हैं। और बच्चों, आपको पता है ना आज हम आपकी कौन सी क्लास पर मिल रहे हैं? आज हम आपकी राइम्स की क्लास पर मिल रहे हैं बच्चों, है ना? आपकी हिंदी कविता में हिंदी राइम्स की क्लास पर मिल रहे हैं। और अब तक हमने 2 राइम्स सीख ली है बच्चों। कौन कौन सी बताइए? सूरज निकला और मुर्गा। और आज हमको एक नई राइम सीखनी है जो मैडम आपके लिए लेकर आई है। और आज की राइम्स कौन सी है बच्चों? आज की राइम्स है कौन सी? आज की राइम्स हमारी है चिड़िया के बच्चे। कौन सी राइम्स है बच्चों? चिड़िया के बच्चे। आज हमें यही राइम सीखनी है। आप सब सीखोगे ना? चलो फिर शुरू करते हैं। बच्चों, आज राइम्स सीखने से पहले मैडम आपको एक स्टोरी सुनाएगी। कौन सी? चिड़ियों वाली। ठीक है, आप सुनोगे ना? चलिए हम सुनते हैं बच्चों। एक बहुत प्यारी सी चिड़िया थी, उसके पास सुंदर सुंदर पंख थे और मालूम उसके पास ढेर सारे फ्रेंड्स भी थे। मिट्ठू और उल्लू, है ना? और जैसा आप हो ना वैसा भी एक फ्रेंड था और ये सारे लोग मिलकर रहते थे। एक दिन क्या होता है बच्चों, जब चिड़िया अपने घर पर आती है तो देखती है उसके प्यारे प्यारे बच्चे उसके साथ बहुत अच्छे से खेल रहे हैं और वो उनके साथ बहुत मस्ती करती है। पर बच्चों, चिड़िया के बच्चे एक दिन बहुत भूखे हो जाते हैं, उनको बहुत जोर से भूख लगती है और वो मम्मा से खाना मांगने लगते हैं। मम्मा कहती है, ओहो मेरे बच्चों, मैं अभी खाना लेकर आती हूँ। और फिर चिड़िया अपने फ्रेंड्स को बताती है और सारे फ्रेंड्स मिलकर चिड़िया के बच्चों के लिए खाना ढूंढने को निकल जाते हैं। और पता है, उनको एक घर मिलता है जिस पर एक प्यारी सी बच्ची दिखती है, बिल्कुल आप लोग के जैसी। चिड़िया वहां पर आकर पानी पीने लगती है। वो छोटी सी जो बच्ची है ना बच्चों, उसका नाम रानी है। वो आप लोग के जैसे बहुत अच्छी है। पता है बच्चों, वो भी पढ़ाई करती है और स्कूल जाती है। आप एलकेजी में पढ़ते हो ना, वो बच्ची रानी भी एलकेजी में पढ़ाई करती है। हाँ बच्चों, बहुत अच्छी है। वो अपनी मम्मा की सारी बात मानती है और उसकी मम्मा उसको बहुत अच्छी अच्छी बात बताई है। हम सबको मिलकर खाना चाहिए, ये सब बताई हैं। तो इसीलिए वो बच्ची ना चिड़िया की हेल्प करती है। जब चिड़िया उसको बताती है ना कि मेरे बच्चों को खाना चाहिए, तो चिड़िया ढेर सारा खाना दे देती है और फिर चिड़िया वो खाना लेकर अपने घर जाती है बच्चों के पास। देखो देखो, मम्मा का वेट कर रहे हैं ना सारे बच्चे कूद कूद कर, ये मम्मा आ गई। और फिर बच्चे खुश हो गए, अब तो खाना खा रहे हैं, मम्मा उन्हें खाना खिला रही है, सबका पेट भर गया। वाह, कहानी खत्म हो गई बच्चों। कैसी लगी बच्चों आपको ये राइम्स? चिड़िए वाली सीखने के पहले, है ना, राइम्स सीखने के पहले हम चिड़िया वाली स्टोरी सुने ना। चलिए हम शुरू करते हैं राइम्स भी। चिड़िया के बच्चे चू चू गाते, खूब फुदकते, शोर मचाते। चिड़िया आती दाना लाती, सब बोलिए, चिड़िया आती दाना लाती, चोंच मिलाकर उन्हें खिलाती। अच्छा है ना नन्हे मुन्ने बच्चों? कैसा लगा ये राइम्स? मजा आ रहा है ना? हाँ, है ही इतना सुंदर राइम्स। चलिए फिर से बोलते हैं। चिड़िया के बच्चे चू चू गाते, खूब फुदकते, शोर मचाते। चिड़िया आती दाना लाती, फिर चोंच मिलाकर उन्हें खिलाती। ये कितना अच्छा राइम्स था चिड़िया वाला। वाह,
हम सब ने चिड़िया वाली राइम्स आज सीखी है और स्टोरी भी सुनी है। अब सारे बच्चों को घर पर चिड़िया वाली राइम्स की प्रैक्टिस करनी होगी, ठीक है ना? आप सारे बच्चों प्रैक्टिस करो, ठीक है? थैंक यू।